दोस्तों योमा SZRR का जो पार्ट्स हम लोग लाए थे फिट कर चुके हैं, ठीक है ना। थोड़ा काम आ गया था, प्रॉब्लम में भी फंस गए, इसलिए हम वीडियो नहीं बना पाए। इसका फिटिंग, टाइमिंग चेन फिटिंग किए, टेंशनर फिटिंग किए, रात भी काफ़ी हो गया तो माफ़ करना दोस्तों। हम कोशिश किए थे वीडियो बनाने के लिए मगर नहीं पाए। तो अब इसको वॉश करते, वॉश करने का बाद इसका साउंड भी हम सुनाएंगे कैसा हुआ, ठीक है ना। इसका टाइमिंग चेन का कीमत है फिर 310 रुपये। जल्दी ख़राब नहीं होता, टाइमिंग चेन बहुत हेवी होता है इसका। तो रात भी काफ़ी हो गया, 3 आदमी लग गया ताकि जल्दी हो जाए वॉश। तो सरफ से मुँह मार ले, पाउडर से पानी भी मार लेते। तो दोस्तों इस चैनल पे अगर नया है, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। साइड में बेल आई घंटी मिला है उसको प्रेस करें ताकि आगे जितना भी वीडियो डालूँ इस चैनल में आपका पास नोटिफिकेशन हमेशा पहुँचते रहे। का इस चैनल में दोस्तों हर एक वीडियो मिल जाएगा, चाहे काम कहीं का छोटा हो या बड़ा हो, टाइम मिलता है वैसे हम वीडियो बना लेते हैं। तो फिर देखिए टाइम कितना हो गया, 8:30 मतलब 8:30 बज चुका है। तो हम लोग को अभी बंद भी करना है, आदमी सब घर भी जाएगा। एक आदमी को जल्दी भेज दे, काम नहीं था, शाम को करीब 5 बजे के आसपास काम नहीं था, 1 घंटा कोई भी काम, इसलिए हम लोग सोचे काम नहीं आएगा, इसलिए इसको हम बोले चलो छोटू तुम निकल जाओ। तो वॉश का काम कंप्लीट। तो फटाफट से हम लोग टैंक, पैनल, सीट फटाफट से फिट कर लेते हैं और उसका बाद हम लोग इंजन का साउंड सुनाएंगे, ठीक है ना। हम कोशिश किए थे दोस्तों वीडियो बनाने के लिए, देखिए स्टार्ट हो चुका है, बिल्कुल साउंड टंच, साउंड सुनिए। तो दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें वीडियो। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।